तो यहाँ पर खजूर को पैक किया जाता है। बहुत सारे वैरायटी यहाँ पर पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ हम 2, 3, 4 वैरायटी यहाँ हमारे पास हैं। तो देख सकते हैं इस तरीके से पैकिंग होती है। अभी इस क्रेट के बाद इसको पॉलिथीन वगैरह में पैक किया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ को यहाँ पर रखा है। ये कलाइदा वैरायटी है, ये डाई है, ये तोड़े डाई है और फ्रेश डाई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से रखा जाता है। तो इनकी वैरायटी आप चेक कर सकते हैं। ये खराब है, इसको साइड में रखा गया है। ये कटे हुए खजूर हैं और ये चुहारे हैं।